नमस्कार एवं आदाब आपनारा देखछेन न्यूज निर्भीक और आज 21 मे शुक्रवार सबथेके बड़ खबर निये उपस्थित आमी शरण सुंदर दास। अवशेषे इजराइल एवं प्यालेस्ताइन उभय देश ही युद्धबिरतीते एकमत होयेछे। आज शुक्रवार भोर 4 थेकेई शुरू होयेछे युद्धबिरती। गत 11 दिन धरे चला रक्तक्षयी युद्धबिरतीते अवशेषे स्वस्तिर निश्वास फेलल गोटा विश्ववासी, कारण इजराइल एवं प्यालेस्ताइनेर एई युद्ध क्रमश विश्वयुद्धेर दिकेई एगिये जाच्छिल। इजरायली সংবাদ মাধ্যমের খবরে বলা হয়েছে, প্রধানমন্ত্রী বেঞ্জামিন নেতানিয়াহুর সুরক্ষা মন্ত্রিপরিষদ গাজা উপত্যকায় 11 দিনের সামরিক অভিযান বন্ধে যুদ্ধবিরতিতে অনুমোদন দিয়েছে। ফিলিস্তিনের স্বাধীনতা আন্দোলন ভিত্তিক সংগঠন হামাসের এক কর্মকর্তাও যুদ্ধবিরতির খবর নিশ্চিত করেছেন। গতকাল তিনি জানিয়েছিলেন যে শুক্রবার ভোর 4 থেকে এই যুদ্ধবিরতি কার্যকর হচ্ছে। তবে মধ্যপ্রাচ্য ভিত্তিক সংবাদ মাধ্যমগুলো বলছে যে গাজা থেকে হামাসের ভারী রকেট বর্ষণের মুখে বাধ্য হয়েই গাজায় যুদ্ধবিরতি মেনে নিয়েছে ইসরায়েল। এই সব সংবাদ মাধ্যমের খবর হলো ইহুদিবাদী ইসরায়েলের নিরাপত্তা মন্ত্রিপরিষদ গাজায় যুদ্ধবিরতি প্রতিষ্ঠা করার বিষয়টি সর্বসম্মতভাবে অনুমোদন করতে বাধ্য হয়েছে। ইসরায়েল অভিমুখে গাজা থেকে যখন প্রতিরোধ যোদ্ধারা বৃষ্টির মতো রকেট নিক্ষেপ করে যাচ্ছিলেন, তখন বৃহস্পতিবার রাতে ওই মন্ত্রিসভা বলেছে তারা যুদ্ধবিরতির ব্যাপারে মিশরীয় প্রস্তাব মেনে নিয়েছে। ইসরায়েলের মন্ত্রিসভার গত রাতের ঘোষণা অনুযায়ী আজ শুক্রবার স্থানীয় সময় ভোর 4 থেকে যুদ্ধবিরতি কার্যকর হয়েছে। গাজা নিয়ন্ত্রণকারী ফিলিস্তিনের ইসলামী প্রতিরোধ আন্দোলন হামাসের শীর্ষস্থানীয় নেতা ওসামা হামদানও যুদ্ধবিরতির বিষয়টি নিশ্চিত করেছেন। তিনি লেবাননের আল মায়াদিন টেলিভিশন নেটওয়ার্ককে বলেছেন, প্রতিরোধ আন্দোলন মধ্যস্থতাকারীদের পক্ষ থেকে এই নিশ্চয়তা পেয়েছে যে গাজার ওপর আগ্রাসন বন্ধ হবে। হামাসের শীর্ষস্থানীয় নেতা ওসামা হামদান বলেছেন, ইহুদিবাদী ইসরায়েল এবং ফিলিস্তিনি প্রতিরোধ আন্দোলনগুলোর মধ্যে যুদ্ধবিরতি প্রতিষ্ঠায় মধ্যস্থতাকারী মিশর সরকার বলেছে এই যুদ্ধবিরতি দুই পক্ষ সমানভাবে বাস্তবায়ন করবে। বিগত রমজান মাসের শেষ দিকে জর্ডান নদীর পশ্চিম তীরের বাইতুল মুকাদ্দাস শহর এবং আলাকসা মসজিদের মুসল্লিদের বিরুদ্ধে ইহুদিবাদী সেনারা ভয়াবহ দমন অভিযান শুরু করলে গাজা থেকে প্রতিরোধ যোদ্ধারা রকেট বর্ষণ শুরু করেছিলেন। তাদের দাবি ছিল ইসরায়েল যেন আলাকসা মসজিদ এবং এর নিকটবর্তী শেখ জাররাহ এলাকায় দমন অভিযান বন্ধ রাখে। আল মায়াদিন টেলিভিশনকে ওসামা হামদান গত রাতে আরও বলেছেন, জেরুজালেমের বাইতুল মুকাদ্দাস শহরের শেখ জাররাহ এলাকা এবং আল আকসা মসজিদ থেকে ইসরায়েলি সেনা প্রত্যাহারের ব্যাপারেও আমরা মধ্যস্থতাকারীদের মাধ্যমে নিশ্চয়তা পেয়েছি। ইসরায়েলের পক্ষ থেকে যুদ্ধবিরতি মেনে নেওয়ার ঘোষণাকে ফিলিস্তিনিদের বিজয় বলেও ঘোষণা করেছেন ওসামা হামদান। তিনি বলেছেন, ইহুদিবাদী ইসরায়েলের এই সিদ্ধান্তের মাধ্যমে ফিলিস্তিনিদের বিজয়ী ঘোষিত হয়েছে। পূর্ব বাইতুল মুকাদ্দাসের আল আকসা মসজিদ চত্বরে ইসরায়েলি বাহিনীর পাশবিক হামলার জেরে গত 11 দিন ধরে দখলদার ইসরায়েল এবং গাজা নিয়ন্ত্রণকারী প্রতিরোধ সংগঠন হামাসের যোদ্ধাদের পাল্টাপাল্টি হামলা চলেছে। গাজা থেকে ইসরায়েলের দিকে রকেট বর্ষণ শুরু হলে গত 10 মার্চ রাত থেকে অধিকৃত এই উপত্যকায় ফিলিস্তিনিদের কম করে 500 স্থাপনায় বিমান হামলা চালিয়ে তা ধ্বংস করেছে ইসরায়েল। ইসরায়েলি হামলায় 65 শিশু এবং 39 নারী সহ অন্তত 232 ফিলিস্তিনি এ পর্যন্ত নিহত হয়েছেন। অপরদিকে ফিলিস্তিনি প্রতিরোধ যোদ্ধাদের নিক্ষিপ্ত রকেটের আঘাতে ইসরায়েলেও কম করে 13 ইহুদি নিহত হয়েছেন। টানা 11 দিনের রক্তক্ষয়ী যুদ্ধের পর ইসরায়েল এবং প্যালেস্টাইন উভয় দেশই যুদ্ধবিরতিতে সহমত হওয়ার খবরে আজ শুক্রবার ভারতের বিদেশ মন্ত্রক ইসরায়েল এবং প্যালেস্টাইন দ্বন্দ্ব নিয়ে নিরপেক্ষ অবস্থানের কথা জানিয়েছে। রক্তক্ষয়ী ঘটনার যাতে পুনরাবৃত্তি না হয় তার জন্য ইসরায়েল এবং প্যালেস্তাইনের মধ্যে আলোচনা দরকার আছে বলে বিবৃতিতে জানিয়েছে ভারত। রাষ্ট্রসংঘে ভারতের স্থায়ী প্রতিনিধি টিএস তীরমূর্তি গাজায় ইসরায়েলের বিমান হামলা নিয়ে তীব্র নিন্দা করেছে এবং উভয় দেশের সাধারণ মানুষের মৃত্যুতে শোক প্রকাশ করেছে। সরকারি এক বিবৃতিতে বলা হয়েছে, আমরা গাজা ভূখণ্ডে ইসরায়েলের নির্বিচারে রকেট হামলার তীব্র নিন্দা জানাই। এর ফলে অনেক সাধারণ মানুষের মৃত্যু হয়েছে। এই রকেট হামলায় নির্মমভাবে এক ভারতীয়রও মৃত্যু হয়েছে। এই ঘটনার ফলে গাজা ধ্বংসস্তূপে পরিণত হয়েছে। এই হিংসাত্মক হামলার ফলে ভারতীয় সহ প্রচুর সাধারণ মানুষ মারা গিয়েছেন। আমরা এই প্রাণহানিতে গভীরভাবে মর্মাহত। আমরা এই উস্কানিমূলক আচরণ, হিংসা এবং ধ্বংসযজ্ঞের তীব্র নিন্দা জানাচ্ছি। তীরমূর্তি
আরও বলেছেন, সাম্প্রতিক ঘটনাবলীর যাতে পুনরাবৃত্তি না হয় তার জন্য ইসরায়েল এবং প্যালেস্টাইনের আলোচনার প্রয়োজন। প্রত্যক্ষ এবং অর্থবহ আলোচনার মাধ্যমে পারস্পরিক বিশ্বাস বৃদ্ধি পাবে এবং স্থায়ী শান্তি প্রতিষ্ঠিত হবে। ইসরায়েল এবং প্যালেস্টাইনের মধ্যে সরাসরি আলোচনার পরিবেশ সৃষ্টি করতে হবে। তিনি আরও বলেছেন, ভারত প্যালেস্টাইন কর্তৃপক্ষকে প্রয়োজনীয় ওষুধ এবং মহামারীর ত্রাণ সামগ্রী সরবরাহ করছে। চলমান হিংসার অবসান ঘটাতে এবং দুদেশের মধ্যে শান্তি বজায় রাখতে আমরা সব রকম সহায়তাকে সমর্থন করব। হামাসের এক প্রশাসনিক আধিকারিক জানিয়েছেন, প্যালেস্টাইন ও ইসরায়েলের মধ্যে যুদ্ধবিরতি ভোর 4টার পর থেকে কার্যকর হয়েছে। ইসরায়েলের প্রধানমন্ত্রী বেঞ্জামিন নেতানিয়াহুর কার্যালয় থেকে জানানো হয়েছে যে মিশরের মধ্যস্থতায় গাজা উপত্যকায় যুদ্ধবিরতির চুক্তি অনুমোদন দেয়া হয়েছে। দুই দেশের এই যুদ্ধে তুরস্ক, রাশিয়া এবং আমেরিকার সরাসরি প্রবেশের সম্ভাবনা অনেক বেড়ে গিয়েছিল, যার কারণে এই যুদ্ধ বিশ্বযুদ্ধের রূপ নিতে পারে বলে আশঙ্কা করা হচ্ছিল। এবার আমরা দেখাবো খান স্যারের সৌজন্যে দখলদার ও আধিপত্যবাদী বর্তমান ইসরায়েল রাষ্ট্রের ইতিহাস। 1948 সালের আগে ইসরায়েল বলে যে রাষ্ট্রের কোনো অস্তিত্বই ছিল না, দেখুন সেই ইতিহাস। আর তার সাথে আরও একটা কথা আমরা দর্শক বন্ধুদের জানাতে চাইছি, যে খবর পড়ার সাথে সাথে পাশের পর্দার সেই খবরের পোষকার্থে যেসব ভিডিও চিত্র প্রদর্শিত হয় এগুলো তো আপনারা দেখেনি, কিন্তু নিউজ নির্ভীক চ্যানেলের থার্ড স্কোলিংয়ে অর্থাৎ চ্যানেলের নিচের লাইনেও আমরা অন্যান্য আপডেট খবর দেখাতে থাকি, যা একই সঙ্গে অনেক খবর দেখার আগ্রহ পুষিয়ে দেয় দর্শকদের। এবার দেখুন খান স্যারের প্রযুক্তির মিশ্রণে দখলদার এবং আধিপত্যবাদী বর্তমান ইসরায়েল রাষ্ট্রের ইতিহাস বর্ণনা। अभी इजराइल नया नया बना ही है और छह देश वालों ने इस पर हमला कर दिया। चारों ओर से अरब देश वालों ने मिलकर छह देशों ने इस इजराइल पर हमला कर दिया कि तुमको तो हम पूरी तरह से बर्बादे कर देंगे। लेकिन यहां समझिए, इजराइल के सामने समस्या थी करो या मरो, क्योंकि अभी द्वितीय विश्व युद्ध में हिटलर ने बड़ी बुरी तरह मारा था। इसलिए यहूदी 100% एफर्ट से लड़े सब, उनके पास पैसा था, टेक्नोलॉजी थी और ये सेंटिमेंट था कि भाई साहब अगर यहां से उजड़े तो फिर दुनिया में कहीं नहीं बसेंगे। और मुसलमानों के लिए एक ये प्रेशर नहीं था कि भाई साहब यहां से उजड़े, इनके पास तो अपना देश था तो ये 100% नहीं लड़ पाए। और इनके पास टेक्नोलॉजी भी नहीं थी उतनी उस वक्त के समय में, आज ना पेट्रोल और सोना निकल गया तो पैसे वाले हो गए, उस समय नहीं था। हुआ क्या कि ये इजराइल जो अभी नया नया बन ही रहा था, 1948 की बात है जब हम लोग को आजादी मिली थी, उस वक्त लगभग एक साल की बात है, ये अकेले इजराइल जो था इन छह देशों को हरा दिया। और हराया नहीं, हराने के साथ साथ वो अपने एरिया जो 44% था उसको और कब्जा के ससुरा 80% कर लिया, अगल का और एरिया कब्जा कर लिया, धीरे धीरे लगभग 70 से 80% वाला एरिया कब्जा करके अपने टोटल एरिया को कर लिया 34,600 किलोमीटर स्क्वायर। और आज भी दुनिया का एकमात्र देश है इजराइल जिसने यह कहा है कि मेरी देश की सीमा अभी फिक्स नहीं है, अभी ये बढ़ रही है। सोचिए, अब अगल बगल कर ही रहा है। इसका एक ट्रिक भी होता है कि इजराइल की सीमा कितने देशों से लगती है। ट्रिक के रूप में इसे शॉर्टकट में याद रखेंगे, लस्सी जम गया, यह हम आपको क्लास में भी पढ़ाए हैं, यह लस्सी जम गया। ल से लेबनान, स से सीरिया, ज से जॉर्डन, म से मिस्र, गया को काट देना है। तो लेबनान, सीरिया, जॉर्डन, मिस्र, इन चार देशों से इजराइल की सीमा लगती है। और इजराइल कहता है कि फिलिस्तीन तो कोई देश नहीं है, और अरब वाले कहते हैं कि इजराइल कोई देश नहीं है। इससे पूरी तरह से अरब वालों की हार हो गई, और यह अरब वालों के लिए एक सदमे से कम नहीं था। और इजराइल जो पूरी दुनिया में दर बदर भटक रहा था, उनके लिए एक देश भी बन गया, और वह देश एक युद्ध भी जीत लिया और एक साथ छह देशों को हराया। इनका मनोबल बहुत आगे गया। इजराइल के बनने से लेकर अब तक कुल 5 बड़े बड़े युद्ध हो चुके हैं, जिसमें आप पहला युद्ध देखिए, वार नंबर 1 1948 का, अरब देश के 6 देशों को हरा दिया। अब यहां से हम एक एक युद्ध समझते हैं। इसके बाद फिर 1956 में एक और युद्ध लड़ा गया, अरब वालों ने मिलकर फिर मारा किसको, इजराइल को। इसमें भी इजराइल जीत गया, जिसे हम लोग स्वेज नहर युद्ध या स्वेज क्राइसिस के नाम से जानते हैं। देखिए यहां पर है इजराइल एक्चुअली। अब स्वेज नहर जो है ना, यहां पर एक नहर बनाई गई है स्वेज नहर, जिससे कि लोग यहां से आराम से यहां पहुंच पाते हैं। दुनिया में ये व्यापार का उस समय और अभी भी सबसे बड़ा मार्ग है। अगर ये स्वेज नहर नहीं रहेगा ना, तो आपको इतना दूर घूम के आना पड़ेगा। तो इसलिए ये स्वेज नहर बहुत ही जरूरी है। ये स्वेज नहर के पास मिस्र एक देश है, जिसे अभी इजिप्ट कहते हैं, उसका दबदबा था। ये स्वेज नहर के पास अभी करीब से आपको दिखाएंगे। इस इमेज में देखिएगा तो ये लाल वाला है मिस्र, यहां पे ऊपर में है भूमध्य सागर, मेडिटेरेनियन सी, और नीचे है रेड सागर, लाल सागर। इसको बीच में काटने वाला यही नहर था स्वेज नहर। स्वेज नहर से
पूरे व्यापार होते थे इस एरिया में। अब स्वेज नहर से मिस्र को फायदा भी होता था, लेकिन मिस्र को चाहिए था, यानी इजिप्ट को चाहिए था लेटेस्ट डिजाइन का हथियार, आधुनिक हथियार। तो मिस्र ने अमेरिका से कहा कि आप हमको हथियार दीजिए, तो अमेरिका से इंग्लैंड बोल दिया कि मत दीजिएगा ससुराई, मार देगा इसराइल को। और जहां इसराइल मराया तो फिर अरब देश वालों को हम कूचेंगे कैसे, इन लोगों को कूचना होता है ना, तो इसराइल से कहता है कूच दो, तो अमेरिका का कहना ना हम आपको हथियार नहीं देंगे। अब ये हथियार नहीं देंगे तो कहा मिस्र का ठीक है मत दीजिए, कोई दिक्कत नहीं, आप हथियार नहीं देंगे, चल गया रूस के पास, रूस हमको दे दो, और रूस उठा तो हथियार दे दिया। अब इससे क्या हो गए, सब भड़क गए सब इंग्लैंड और फ्रांस वाला। तो मिस्र के अंदर एक बांध बन रहा था जिसका नाम था आसवन डैम, नील नदी पर। अक्सर क्वेश्चन पूछता है कि आसवन बांध कहाँ है, मिस्र में नील नदी पर है। तो ये ब्रिटेन और फ्रांस की कंपनी उसे बना रही थी, इन लोगों ने मना कर दिया कि हम बांध नहीं बनाएंगे। तो मिस्र कहा कि ससुरा बांध क्या नहीं बनाएगा, हम तोरा से हथियार मांग रहे हैं, तुम देगा नहीं, तो काम दूसरे से नहीं खरीदे, बांध नहीं बनाएगा, कोई दिक्कत नहीं। तो जो स्वेज नहर बनाया गया था वो फ्रांस की कंपनी ने बनाया था, उसे बनाना चालू किया था 1859 में, 10 साल में 1869 में बनके तैयार हुआ था। इस बनाने के कंस्ट्रक्शन के हिसाब से 100 साल तक इसको लीज पर दिया गया था फ्रांस की कंपनी को। वो 100 साल 1959 में आके खत्म हो रहा था। तो इजिप्ट ने क्या कहा कि ससुरा तुम हमको हथियार नहीं देगा, उस पे से तुम्हारा डैम का काम रोकेगा। उसने क्या किया, नहर की कंपनी से कहा कि आप जाइए, जितना आपका 100 साल पूरा होने वाला है, 4 साल पहले ही है, आप चल जाइए, अभी चल जाइए, लीजिए जितना पैसा था। तो ये लीगल काम किया कि भाई साहब हम नहर को क्या करते हैं, लीगलाइज करते हैं। अमेरिका ने कहा कि कोई दिक्कत नहीं भाई, उसका नहर है, 100 साल पूरा ही होने वाला है, अब चला गया, कोई दिक्कत नहीं है। ये एकदम कर्नल नासिर जो थे वहाँ के प्रेसिडेंट, उन्होंने अच्छे से किया था। लेकिन गलती उन्होंने क्या किया कि इस नहर को नेशनलाइज किया कि अब नहर मेरा है, जो भी यहाँ से जाएगा हमको टैक्स देगा। लेकिन इन्होंने कह दिया कि जो जहाज इजराइल के लिए जाएगी उसको हम यहाँ से जाने ही नहीं देंगे। अरे बाप रे, तो यानी यहाँ से अगर इंडिया से इजराइल को व्यापार करना है तो इधर से नहीं जाओ, इधर से घूम के जाओ। इजराइल का ससुराल तो मरा जाएंगे। इजराइल गया इंग्लैंड के पास, इंग्लैंड को क्या कहें भाई साहब, हम तो हम यहाँ पर फंसा दिया हमको। ये काम मिस्र ने गलत कर दिया। यहाँ समझिए, ये जो मिस्र का एरिया है, तो मिस्र के एरिया में अगर आप ज्योग्राफिकली देखेंगे तो ये लाल वाला मिस्र है, ये मिस्र का यहां पर है स्वेज नहर। तो स्वेज नहर को काट देने से ना मिस्र का ये वाला एरिया नहर के उस पार हो जाता है, कनेक्टिविटी कटने लगती है, तो उसे हम कहते हैं सिनाई एरिया। इस एरिया का नाम है सिनाई पेनिनसुला या सिनाई प्रायद्वीप, ये इस वाला है, और इसके ठीक ऊपर में खड़ा है इजराइल। अब क्या किया है, इंग्लैंड वालों ने कहा कि इसराइल से तुम एक काम करो, सिनाई पर हमला कर दो, और तुम हमला करोगे तुमको बचाने के लिए हम आ जाएंगे। इंग्लैंड के इशारे पे इसराइल ने तुरंत सिनाई पर हमला कर दिया, और हमला किया तो उसके बचाने के लिए कूद गए सब ब्रिटेन और फ्रांस। अब यहाँ फंस गया इसराइल, ने इसके सिनाई पर कब्जा कर लिया, कहा कि ससुर हमारा जहाज नहीं छोड़ेगा, तुम तोरा जमीनें नहीं छोड़ेंगे। अब क्या होगा, तो ये जो मिस्र था ये रूस को फोन किया, रूस ने धमकी दिया कि ससुर हम परमाणु बम मार देंगे। तो दोनों में समझौता हुआ, समझौते के हिसाब से इजराइल पीछे हटा इसके, और इजराइल जब पीछे हटा तो बदले में नासिर जो थे मिस्र था इस नहर से इजरायली जहाज़ों को पार करने दिया। तो एक तरह से आप कह सकते हैं कि इनडायरेक्टली ये युद्ध भी इजराइल जीत गया। तो आप पहला युद्ध देख लिए, दूसरा युद्ध देखें, अब तीसरा युद्ध देखिए। इस युद्ध ने इजराइल को पूरी दुनिया में सबसे शक्तिशाली की श्रेणी में ले जाके खड़ा कर दिया। ये युद्ध जो था 1968 में हुआ था, 67 में हुआ था, इसे सिक्स डे वार कहते हैं, क्योंकि 6 दिन में इजराइल ने अरब देशों को धूल चटा दिया था। मिस्र के राष्ट्रपति नासिर जो थे स्वेज नहर को एक तरह से वो भी जीत ही गए थे, क्योंकि नेशनलाइज हो गया था, तो वो दोनों में एकदम विवाद हो गया था। मिस्र हमला करना चाह रहा था इजराइल के ऊपर, इजराइल हमला करना चाह रहा था मिस्र के ऊपर। तो अमेरिका ने इजराइल को कहा कि ससुरा तुम अगर युद्ध किया तो हम तुम्हारा साथ नहीं देंगे, और रूस ने मिस्र को कहा था कि तुम पहले युद्ध किया तो हम तुम्हारा साथ नहीं देंगे। यानी इन दोनों का साथ मिलने वाला नहीं था, इन लोगों को जो पहले कर लेगा, इसका मतलब जो होने वाला है वो अंदर ही होने वाला है। अब मिस्र को लगता था कि वो बहुत बड़ा शक्तिशाली है, और इजराइल अभी नया नया बना ही था, इसलिए इजराइल पे ये लोग चढ़ जाएंगे। चारों ओर से मिस्र ने प्लान बना दिया ये अरब देशों वालों को कि भाई साहब 2 लाख की सेना लगाना है, छोटा सा तो देश है, हम इधर से घुस जाएंगे, तुम इधर से, चारों ओर से घेर लिया जाएगा। और इसको घेरने के लिए क्या किया गया, उस समय इजराइल के पास रेडियो का अपना टावर नहीं था, तो मिस्र का जो रेडियो था वही पकड़ता था इजराइल में। तो ये लोग रेडियो पे सिग्नल भेजने लगे लोग कि तुमको बर्बाद कर देंगे, मारने आ रहे हैं, 1 लाख की फौज रेडी
गोली है, ये है वो है, पूरी तरह से। अब इसराइल पागल हो गया कि ससुराल तो मार देगा सब हमको। इसराइल ने यह समझ गया कि हम चारों ओर से अब घिर रहे हैं। एक साइड से यहां से मिस्र हमला करने वाला था और यहां से ये एक छोटा सा देश देख रहे हैं ना, ये जॉर्डन, जॉर्डन हमला करने वाला था, ऊपर से सीरिया हमला करने वाला था। जॉर्डन और सीरिया ने कह दिया कि हमारी फौज जो है वो मिस्र के सेना प्रमुख के इशारे पे हमला करेगी इसराइल में। अब इसराइल बवाल फंस गया इसराइल यहां पर। लेकिन इसी बीच में इसराइल के जो रक्षा मंत्री बनाए गए मोशे डायन को बनाया गया। ये 1948 के युद्ध में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी, इनकी एक आंख नहीं थी यहां पर। तो ये मोशे डायन ने कहा कि भाई साहब देखिए, ना अमेरिका इसमें कूदने वाला है ना रूस कूदने वाला है, ये लोग कूदबो करेंगे तो बाद में कूदेंगे, एक काम करते हैं पहले ही फाइल निपटा देते हैं। तो ये लोगों ने स्टार्ट कर दिया सिक्स डे वार। सिक्स डे वार में क्या किया कि इन लोगों ने मोशे डायन ने प्लान बनाया कि ऐसा हमला करो कि पहले दिन ही दुश्मन को धूल चटा देना है। तो इसका तो भाई साहब का प्लानिंग था कि एक के दिन में युद्ध जीत जाना है, तो खैर ये तो 6 दिन में युद्ध जीता, कैसे खतरनाक था ये। अरब देश वालों ने जो लाखों की फौज रखी थी उस पर इजरायली एयरफोर्स अचानक घुस गए और इजरायली एयरफोर्स मिस्र में घुस गए और मिस्र बहुत लीडर बन रहा था। मिस्र के 300 में से 280 जहाजों को इन्होंने 3 घंटे में धूल चटा दिया, यानी 95% एयरफोर्स मिस्र की तबाह हो गई। मिस्र कहा कि जा ससुर हमारा तो हाल खत्म हो जाएगा। इस तरह से मारा था मिस्र को कि उसकी जहाजें जो नई नवेली थी वहीं पर रह गई, उड़ भी नहीं पाई। ये मिस्र जो रूस से जहाज खरीद के लाए थे धो धा के चल दिया, स्वेज नहर में पूरा मशीन गन उतार दिया, चारों ओर से धोना चालू कर दिया। अब उधर से दूसरी ओर से इजराइल आए और इजराइल से लड़ने के लिए सीरिया भी कूद गया और एक ओर से लेबनान भी कूद गया। सीरिया की गलती क्या थी कि सीरिया के जो तोप थे उनका जो टैंक जो थे टैंक इनका रेंज था 1.5 किलोमीटर और इजरायली टैंक का रेंज था 2 किलोमीटर। तो इजरायली टैंक उसके सामने खड़ा रहता था 2 किलोमीटर की दूरी पर, वो मारता था तो गोला पहले ही गिर जाता 1.5 किलोमीटर पर, ये मारता था तो उधिया जाते थे। तो सीरिया को धो दिया और लेबनान को धोया, इसको जॉर्डन को, जॉर्डन को तो ऐसा मारा कि 1 दिन में 20,000 फौज और आम नागरिक तब को मार दिया। 1 दिन में धूल चटा दिया इस तीनों ओर से, नीचे से पिटाए थे मिस्र, बगल से पिटाए आपके जॉर्डन और ऊपर से पिटाए सीरिया। अब इस युद्ध को 6 दिन के अंदर अंदर जीत लिया इजराइल ने। अब जीता तो फायदा उसको होगा, तो अब कहा कि आओ भाई साहब समझौता करो, अब तुम लोग से हम जमीन लेंगे। इजराइल तो यही चाह रहा था। इजराइल ने मिस्र के निचला भाग को कब्जा कर लिया जिसे कहा गया गाजा पट्टी, इनसे ले लिया गाजा पट्टी का एरिया, कहा कि भागो यहां से, ये फिलिस्तीन वाला एरिया का गाजा पट्टी। जॉर्डन को कहा कि जजरा तू बहुत बड़का होशियार बनता है, जॉर्डन हम पे हमला करने आया, 20,000 लोग मरे, जॉर्डन से इतना एरिया खींच लिया, ले भाई वेस्टर्न बैंक, इसे कहते हैं वेस्ट बैंक, तो आप अक्सर सुने होंगे वेस्ट बैंक और गाजा पट्टी। तो ये गाजा पट्टी में और अभी इधर मारता है और वेस्ट बैंक पे अभी और घुसते जा रहा है, फिलिस्तीन के लोग को यहीं से भगा दिया, भाग भाग चट्टा का, तुम लोग के चक्कर में हम मरा रहे हैं। और फिलिस्तीन सोचिए उन्हीं फिलिस्तीनियों का ये देश है जहां पर इजराइल मारते हुए आगे बढ़ रहा है। और ऊपर से आए थे सीरिया हमला करने के लिए, सीरिया, सीरिया के ऊपर का एक पहाड़ था जिसका नाम था गोलान हाइट, गोलान की पहाड़ियों को कब्जा कर लिया। अब आप कहेंगे पहाड़ कब्जा करके क्या फायदा, दो फायदा, इस पहाड़ की ऊंचाई से यहां लेबनान पर हमला किया जा सकता है, यहां सीरिया पे किया जा सकता है, यहां जॉर्डन पे किया जा सकता है, अपने एरिया को बचाया जा सकता है। और जो सबसे बड़ा फायदा है गोलान हाइट का वो पानी, पानी का मुख्य स्रोत गोलान हाइट है। इजराइल की जो सबसे बड़ी समस्या थी पानी की, वो समस्या भी इजराइल की दूर हो गई। और इजराइल का डर इतना भयानक फैल गया अरब वालों में जिसका कोई हद नहीं। इजराइल यहां सीरिया के राजधानी दमिश्क तक घुसने वाला था, वहां पर चारों ओर से इजराइल हर युद्ध में जीतता गया, 6 दिन में फाइल निपटा दिया। इन लोग का भूत उतर गया मिस्र का, इनको लग रहा था कि हम जीत जाएंगे, इनको लग रहा था हम जीत जाएंगे, चारों ओर से मारा सपाट कर दिया यहां पर इजराइल ने। तो 6 डे वार में इजराइल की फिर से जीत हो गई। তো আপাতত এই পর্যন্ত, পরবর্তী গুরুত্বপূর্ণ খবরের জন্য চোখ রাখুন নিউজ নির্বিকে। ধন্যবাদ।